बारिश में पेड़ का घर हरे भरे जंगल के बीचों बीच एक पुराना पीपल का पेड़ खड़ा था। उसकी जड़ें धरती के भीतर बहुत गहराई तक फैली हुई थीं और शाखाएं आसमान तक जाती थीं। उसकी हर टहनी पर जैसे समय की कोई पुरानी कहानी लटकी हो। उसी पेड़ की सबसे ऊंची डाल पर फूलों और रंग बिरंगे तिनकों से बना एक प्यारा सा घर था। ये घर किसी इंसान का नहीं, बल्कि एक नन्ही सी नीली चिड़िया चिनी का था। चिनी हर सुबह सूरज की पहली किरण के साथ गुनगुनाती, चूं चूं, चूं चूं, और पूरा जंगल उसकी आवाज से जाग उठता। पास की नदी में मछलियां उछलती, खरगोश उछलकर घास में छिप जाते और बंदर पेड़ों की डालों से लटककर उसकी आवाज की नकल करते। चिनी का घर उसका गर्व था। उसने हर तिनका, हर पत्ता अपने छोटे छोटे पंजों से मेहनत करके जोड़ा था। उसमें रंग बिरंगे फूलों की पंखुड़ियां थीं, सूखे पत्तों की छत थी और अंदर मुलायम रुई जैसी घास बिछी थी। लेकिन आज मौसम कुछ अलग था। सुबह से ही आसमान में बादल छाए हुए थे। हवा में नमी थी और पेड़ की पत्तियां बेचैन सी हिल रही थीं। दूर पहाड़ों के पीछे से काले बादल गड़गड़ाते हुए आ रहे थे। चिनी ने पेड़ से नीचे झांका। अरे, लगता है आज बारिश आने वाली है। उसने खुद से कहा। उसके दोस्त गिलहरी मीना और तोता गोपी पास ही टहनियों पर खेल रहे थे। मीना ने कहा, चिनी, जल्दी घर की दीवारें ठीक कर लो। पिछली बार की बारिश में तो बहुत पानी अंदर आया था। गोपी बोला। हाँ हाँ, वरना फिर से सब भीग जाएगा और तू चू चू करके रोएगी। चिनी ने मुस्कुराकर कहा, अब की बार नहीं। मैंने ऊपर पत्तों की नई परत लगाई है। मेरा घर अब मजबूत है। तीनों दोस्तों ने मिलकर हंसते हुए पेड़ के ऊपर से नीचे तक देखा। पूरा जंगल जैसे किसी बड़े त्योहार की तैयारी कर रहा था। पेड़ झूम रहे थे, फूल हिल रहे थे और हवा गीत गा रही थी। लेकिन तभी आसमान में बिजली चमकी, छपाकक, और पहली बूंदें गिरीं। पहली बूंद जैसे ही पत्तियों पर गिरी, पूरा जंगल महक उठा। मिट्टी की खुशबू हवा में फैल गई। चिनी ने अपने घर में घुसकर देखा कि सब कुछ ठीक है या नहीं। उसने अपने नन्हे अंडों को ध्यान से देखा जो नरम घास में रखे थे। वो फूटने वाले थे। मुझे इन्हें बारिश से बचाना है। चिनी ने मन ही मन कहा। बाहर बारिश तेज हो चुकी थी। बूंदें टप टप गिर रही थीं और हवा अब तूफान बन रही थी। पेड़ की टहनियां झूलने लगीं। चिनी ने पंख फैलाकर अपने घर की दीवारों को ठीक किया, पर तभी तेज हवा ने एक बड़ी टहनी को तोड़ दिया। अरे नहीं, उसने घबराकर कहा। टहनी नीचे गिरते गिरते उसके घर को छू गई। घर थोड़ा हिल गया, लेकिन टूटा नहीं। तभी गोपी उड़कर आया। चिनी, नीचे झील का पानी बढ़ रहा है। अगर बारिश नहीं रुकी तो पूरा पेड़ डूब सकता है। चिनी ने नीचे देखा। सच में झील का पानी ऊपर ऊपर तक भर चुका था। छोटी झाड़ियां और घास अब पानी में डूबने लगी थीं। वह घबरा गई। अरे नहीं, मुझे अपने अंडों को बचाना होगा। लेकिन कहाँ ले जाऊं? मीना गिलहरी एक टहनी पर आई, भीगी हुई, कांपती हुई। मेरा बिल भी पानी में भर गया है चिनी। मैं तो अब पेड़ पर ही रहूंगी। चिनी ने कहा। चिंता मत कर मीना। तू यहीं मेरे घर में रह जा। हम दोनों मिलकर सब संभाल लेंगे। मीना अंदर चली गई और दोनों ने मिलकर पत्ते और टहनियां जोड़नी शुरू की। गोपी भी पास की डाल से पत्ते लाकर दे रहा था। पूरा पेड़ जैसे उनके साथ खड़ा हो गया था। बारिश पड़ती गई, बिजली गरजने लगी। अचानक हवा का एक तेज झोंका आया। फड़ाक! चिनी का घर झूल गया। उसके अंडे हिलने लगे। चिनी डर गई। उसने अपने पंखों से उन्हें ढक लिया। कुछ नहीं होगा। वो मैं हूं बुदबुदाई। ना। रात भर बारिश होती रही। तूफान थमने का नाम नहीं ले रहा था। कभी बिजली पेड़ के पास गिरती, कभी हवा में शाखाएं टूटती। मीना और गोपी दोनों डर के मारे सिमट गए थे। सुबह जब सूरज निकला तो जंगल का रूप बदल चुका था। झील का पानी अब पूरे मैदान में फैल चुका था। कई छोटे पेड़ गिर चुके थे, लेकिन चिनी का घर अब भी बचा था। पेड़ की ऊंची शाखा पर भीगे पत्तों के बीच चिनी ने अपने अंडों की ओर देखा। तीनों अंडे सलामत थे। उसने मुस्कुराकर आसमान की ओर देखा। गोपी ने कहा, धन्यवाद भगवान। चिनी, मीना तू बोली। सच में हिम्मती है। तेरे बिना तो हम सब डर के मारे भाग जाते। अब मैं कभी अपना चिनी बिल नहीं हंसी। बनाऊंगी। मैं भी पेड़ पर घर बनाऊंगी, तेरे जैसा। अच्छा नहीं मीना। घर वहीं अच्छा होता है जहां मन को शांति मिले। बस उसे सहेज कर रखना आना चाहिए।
कुछ दिन बाद मौसम फिर सुहाना हो गया। पेड़ की टहनियां फिर से हरी हो गईं। फूल खिले, पत्तों ने नई चमक पाई और नदी का पानी साफ बहने लगा। फिर एक दिन सुबह चिनी के घर से हल्की सी आवाज आई। तब चिनी ने देखा, उसके अंडे फूट चुके थे। 3 छोटे छोटे पीले बच्चे पंख फड़फड़ाते हुए बाहर झांक रहे थे। उनकी आंखों में चमक थी और चिनी के चेहरे पर मां जैसी कोमल मुस्कान। गोपी खुशी से बोला। अरे वाह, अब तो तेरे घर में मीना ने नन्हे कहा। नन्हे गायक आ गए। देखो कैसे चूं चूं कर रहे हैं, चिनी ने बिल्कुल कहा। तेरे जैसे। हाँ, लेकिन इन्हें उड़ना अभी सीखना है। दिन बीते गए। और बारिश में तो बच्चे बिल्कुल बड़े नहीं। होने लगे। चिनी उन्हें उड़ना सिखाती, गोपी गीत गाना सिखाता और मीना उन्हें फल ढूंढना सिखाती। पूरा पेड़ जैसे एक परिवार बन गया था। एक दिन फिर से बादल घिराए, आसमान काला हो गया। गोपी ने डरते हुए कहा। चिनी ने मुस्कुराकर कहा। फिर से बारिश आएगी? हाँ, लेकिन अब डरने की जरूरत नहीं। अब हम सब जानते हैं कि बारिश से लड़ना कैसे है। और सच में जब बारिश शुरू हुई तो इस बार कोई नहीं डरा। चिनी ने अपने घर की दीवारों को मजबूत कर लिया था, बच्चों को अंदर बिठा लिया था। वो सब मिलकर बारिश के गीत गा रहे थे। टप टप बरसे बादल प्यारे, पेट झूमे झील किनारे, हम रहें अपने घर में सुख से, ना डर तूफान के मारे। पूरा जंगल उनके गीत से गूंज उठा। बारिश की बूंदें जैसे उस संगीत के साथ थिरकने लगीं। कुछ देर बाद आसमान साफ हो गया। इंद्रधनुष उभरा, 7 रंगों वाला चमकता हुआ। चिनी ने अपने बच्चों से कहा। देखो, बारिश के बाद हमेशा इंद्रधनुष आता है। मतलब हर मुश्किल के बाद खुशी जरूर आती है। बच्चे खुशी से पंख फड़फड़ाने लगे। गोपी बोला। अब तो इन सबको उड़ना भी सिखा दे। चिनी ने कहा। अभी नहीं, जब सूरज पूरा निकल आएगा। और फिर एक सुनहरी सुबह, जब आसमान साफ था, चिनी ने कहा। अब उड़ो मेरे बच्चों, ये दुनिया तुम्हारी है। तीनों छोटे छोटे बच्चे पंख फैलाकर उड़ चले। पहली बार हवा में झूले, पहली बार सूरज को छुआ। चिनी गर्व से मुस्कुराई। उसके घर की दीवारें अब सूख चुकी थीं। पेड़ ने अपने पत्ते हिलाकर जैसे कहा, देखो अब ये घर सिर्फ चिनी का नहीं रहा, ये तो पूरे जंगल का गर्व है। चिनी ने आसमान की ओर देखा, जहां उसके बच्चे नीले बादलों के बीच उड़ रहे थे, और बोली। बारिश आएगी तो हम फिर गाएंगे, क्योंकि जो पेड़ पर घर बसाता है वो हवा से डरता नहीं। उसकी आवाज दूर तक गूंज उठी। चूं चूं, चूं चूं। और पूरे जंगल में फिर वही जीवन लौट आया, खुशियों से भरा, पत्तों की महक और बारिश की रिमझिम के साथ।